फिर करना आप कपालभाति, जो मुख्य प्राणायाम है। और भी तमाम बीमारियां, स्किन की टोटल प्रॉब्लम, प्रोस्टेट की प्रॉब्लम, यूट्रस की प्रॉब्लम, किडनी की प्रॉब्लम, ओवरी की प्रॉब्लम, बंद ट्यूब, डायबिटीज, बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल, आर्थराइटिस, ब्रोंकाइटिस, वात पित्त कफ के समस्त रोग, थायराइड की प्रॉब्लम कपालभाति से ठीक हो जाएगी।